अरे सफाइन भाई, आज बहुत तेज बढ़ रहे हो। तुम भी कम नहीं बंदा महाराज, खोपड़ी तो हीरो जैसी बनी है। बर तुम तो इतने बड़े कैसे हो गए? मैं कुछ जेबी लिली भी ध्यान से लेता हूँ। सकी अंदर तो आज से मैं भी ध्यान करूंगा और मैं थोड़ी तोहर सीखूंगा। मिलकर ताकत और शांति गुण बना। हाँ, दो सौर में ताकत है और ताकत में दो।